बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल इन्नल्लाह युहिब्बुल उतास व यकरहु तसाउब फ़इज़ा अतसा अहदुकुम फहमिदल्लाह कान हक़्क़न अला कुल्लि मुस्लिमिन समिअहु अन यक़ूल लहु यरहमुकल्लाह व अम्मा तसाउब फ़इन्नमा हुवा मिनश शैतान फ़इज़ा तसाब अहदुकुम फ़ल्युरद्दहु मस्तताअ फ़इन्न अहदकुम इज़ा तसाब ज़हिका मिन्हु शैतान। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला छींक को पसंद फरमाते हैं और जमाई को नापसंद फरमाते हैं। जब तुम में से किसी को छींक आए और वह अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो हर उस मुसलमान के लिए जो उसे सुने जवाब में यरहमुकल्लाह कहना जरूरी है और जमाई लेना शैतान की तरफ से होता है। लिहाजा जब तुम में से किसी को जमाई आए तो जितना हो सके उसको रोके, क्योंकि जब तुम में से कोई जमाई लेता है तो शैतान हंसता है।